વીક સંવાદ 2504 શ્રાવણ દનમ અમાસ શનિવાર તારીખ 2/9/78 ના દિને પૂજ્ય શ્રી કાનજી સ્વામીનું શ્રી સમયસર શાસ્ત્રમાં શ્લોક 15 ગાથા 16 અને શ્લોક 16 તથા શ્લોક 17 ઉપર સુવર્ણ પરિમા પ્રવચન શ્રી સમયસર શાસ્ત્ર પરના 19મી વખતના સંત પ્રવચન નંબર 76 નમો નોય સૌરિયંતાણમ નમો નોય સૌદાનમ નમો નુવિ સૌ આયુર્યાણ નમો નુવિ સૌ જયાણ નમો નુવિ સૌ ત્રિકાળવર્તી શ્રાવણ ઓમકારમિંદુ સંયુક્ત નિત્યં જયંતિ યોગિન કામદં ઔષધં ચૈ ઓમકારાય નમો નમઃ મંગળમ ભગવાન મંગળમ ગૌતમૌ મંગળમ કુંકુંદારી ઉજેન્દ્રમૌ સુમંગળમ નમઃ સુમતિસ્પાદાય સ્વાનુભૂત્યા ચાસ્તિ સ્વાય ભવાય સર્વાણ સમય સાર કોષ 15 હે 15 કોષ એષ જ્ઞાન ગમો નિત્યમ આત્મા સિદ્ધિમ અપિ અભિસુપ્તિ ભી સાત સાધક ભાવે ને દ્વિધાય સમુકાશતમ ક્યા કહેતે હૈ જ્ઞાન ઘન આત્મા ભગવાન આત્મા તો જ્ઞાન સ્વરૂપી ટેકાવ એ સ્વરૂપની પ્રાપ્તિના ઇચ્છક પુરુષોએ સ્વરૂપની પ્રાપ્તિના અભિલાષી પુરુષોએ સાધ સાધક ભાવ ને બેઠે હા એ આત્મા પૂર્ણ સ્વરૂપ શુદ્ધ થી અસાધ્ય અને અપૂર્ણ સ્વરૂપ થી સાધક આત્મા જ જ્ઞાયક ત્રિકાળ જ્ઞાન સ્વરૂપ દ્રષ્ટિ કા જો વિષય એ આત્મા કો સાધ સાધક ભાવ સે સેવના હોતા અર્થ સાધના પૂર્ણ મોક્ષ ની પર્યાય કેવળ જ્ઞાન ની પર્યાય એ સાધ્ય એ આત્માની પૂર્ણ નિર્મળ દશા સાધ્ય અને અપૂર્ણ નિર્મળ દશા તે સાધક રાગાદી સાધક ને પૂર્ણ સાધ્ય એસા નહીં સમજ મેં આયા આત્મા જ્ઞાનાનંદ સ્વરૂપ પ્રભુ ઓ વસ્તુ સ્વભાવ એક રૂપ દેખાવ ઇસકો દો પ્રકાર સે સેવના એક તો સાધ્ય જે પૂર્ણ આનંદ ને પૂર્ણ કેવળ જ્ઞાન સાધ્ય એ પણ આત્માની પૂર્ણ દેશા અને આત્માની શ્રદ્ધા જ્ઞાન ને ચારિત્ર જે નિશ્ચય એ સાધક દેશા એ આત્માની શુદ્ધતાની અપૂર્ણ દશા તે સાધક અને આત્માની પૂર્ણ દશા તે સાધ્ય સમજમાં આવ્યા સ્વરૂપ કી પ્રાપ્તિ કે ઈચ્છે પુરુષ હોય સાધ સાધક ભાવ કે ભેદ થાય એક હી નિત સેવન કરને યોગ હૈ આત્મા જી પૂરણ સ્વરૂપ શુદ્ધ ઉસકી નિશ્ચય સમ્યક દર્શન જ્ઞાન ને ચારિત્ર જે નિર્વિકલ્પ આનંદ એ અપૂર્ણ સાધક દશા તે પૂરણ સાધનું કારણ છે પૂરણ સાધ જે પરમાત્મા દશા તે ઇસકાઓ સાધક હૈ વ્યવહાર તંત્ર સાધક હૈ ઓર નિશ્ચય સાધ્ય હૈ એસા નહીં તેમ વર્તમાન મેં વ્યવહાર સાધક હૈ અને નિશ્ચય જે સાધક ભાવ હૈ સાધ્ય કા કારણ ઉસકા વ્યવહાર કારણ અને નિશ્ચય સાધક કાર્ય એસા નહીં સમજ મેં આયા આત્મા વસુ પંડિતજી નથી ઠીક
आत्मा इतने पुण्य पाप से विकृत से रहित पूर्ण ज्ञान गम उसकी अपेक्षा लेकर आश्रय लेकर जो शुभ सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र निश्चय स्वकय आश्रय से प्रकट हुआ ये साधक दशा अपूर्ण है। अने पूर्ण केवल ज्ञान की प्राप्ति साध दशा पूर्ण है तो पूर्ण ने अपूर्ण दो आत्मा द्वारा साधन करना आत्मा अपूर्ण शुद्धता से प्रणमन करना ये साधक है। अने आत्मा पूर्ण निर्मलपणे साध प्रकट करी साधे समझ में आया। व्यवहार रत्नोत्तरी साधक है अने निश्चय साधक पर्याय साध्य है ऐसा नहीं। तेम व्यवहार रत्नोत्तरी साधक है अने साध केवल ज्ञान है ऐसा भी नहीं। समझ में आया वहां पे भी भाई चौदह गाथा में दर्शन का अधिकार तो ना पंद्रह में ज्ञान का अधिकार अरे सोलमा में दर्शन ज्ञान नहीं चाहिए था तीन का अधिकार साथ में अपना आनंद स्वरूप भगवान पूर्ण सचिदानंद उसका ये आत्मा ही अपूर्ण साधक शुद्धता पणे प्रणमन करे ये उसकी साधक दिशा है। वही आत्मा पूर्ण साधक की दिशा प्रकट करे ये उसका ध्येय। तो साधक पण आत्मानी शुद्ध दशा ही साधक है हमें आत्मानी पूर्ण शुद्ध दशा थी ध्येय नाम साध है। समझ में आया है व्यवहार नहीं साधक तो निमित्त से खत्म है ये है ही नहीं है नहीं ऐसा कहना और नाम व्यवहार है। हाँ दशा को देय कहा पूर्ण दशा को देय कहा अपूर्ण दशा को साधक कहा समझ में नहीं आया। पुण्य पाप का विकल्प से रहित भगवान पूर्णानंद प्रभु उसका पूर्ण दशा शुद्धता की पूर्ण दशा ये साध्य अने शुद्धता की अपूर्ण दशा ये साधक। ये बात है વ્યવહારના રશિયાને આકર્ષણ પડ્યું વ્યવહાર કરતા કરતા સાધક દિશા પ્રગટ થશે ઓર વ્યવહાર કરતા કરતા સાજ કેવું જ્યાં પ્રગટ થશે એ સબ બાત જૂઠ હૈ સમજ મેં આયા યા તો दो प्रकार से एक ही आत्मा है जन दो प्रकार से एक ही आत्मा तो आत्मा तो पुण्य पाप से रहित है आत्मा शुद्ध आनंद घन ये एक ही दो प्रकार के सेवन करना ये आत्मा की अपूर्ण साधक निर्मल उपयोग दिशा शुद्ध उपयोग दिशा ये साधक अने पूर्ण साध्य केवल ज्ञान साध्य बीच में व्यवहार कोई कारण है कारण है इसमें है ही नहीं कथनचित होता है साधक शुद्ध ही दृढ़ नहीं कथनचित है क्या कहा ये दृढ़ जी त्रिकारी है कि कथनचित साधक है ऐसा नहीं निर्मल पर्याय साधक है निर्मल पर्याय का ध्येय दूरी है पर यहां ये लेना नहीं है यहां तो त्रिकाली आनंद कन प्रभु उसका अवलंबन से शुद्धता शुद्ध उपयोग दर्शन ज्ञान चारित्र प्रकट हुई उसको यहां साधक कारण कहने में आता है।
और उसकी पूर्ण साध दशा शुद्ध कार्य साधा कहने में आती है। भाषा तो घनी सादी पूर्ण हुए नहीं, समझ में आया। માનવ જેવું આ લાગ્યા શું કઈ કોઈ બી ધર્મ શું ચીજ છે અત્યારે તો સંપ્રદાયમાં ચાલતી નથી કઈ। હા વ્રત કરો ને તપસા કરો ને ભક્તિ કરો ને પૂજા કરો ને એ તો બધી રાગની ક્રિયા છે ભાઈ, એ કોઈ સાધક નથી। હા साधक तो इसको यहां कहने में आता है। चौथे से बार में तक साधक कहते हैं, अनुष्ठान देर में साध कहते हैं। कोई चौथा अनुष्ठान की ये दशा कि पांचवानी छठा दशा स्व आत्मा का देश है आश्रय से जो सम्यक दर्शन ज्ञान अशुद्धता को छोड़कर शुद्ध दशा अपूर्ण प्रकट हुई, इसको यहाँ साधक कहने में आता है। साधक कहो के कारण कहो, समझ में आया। अन ये आत्मा की पूर्ण निर्मल दशा साध्य कहो के कार्य कहो। પાટણી હે પોતે કારણ ને પોતે કાર્ય, હા એ અહીં સિદ્ધ કરના હે। ભગવાન આનંદ કહો નાથ પ્રભુ અપૂર્ણ શુદ્ધતા પણ પ્રણમે તે કારણ ને તે સાધક, એ ભગવાન પૂર્ણ સાજ નિર્મળપણે પ્રણમે તે કાર્ય ને તે સાજ। હા સમજ ને આયા હે કે અત્યારે ધ્યેય કઈ બાત નહી, સંસ્કૃતિ કમાઈ ધ્યેય ધ્યા હે કલસ્ટિકા કાર્ય, પણ યાના ધ્યેય બનાકર દ્રવ સ્વભાવ કો ધ્યેય બનાકર जे पर्याय में सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र हुआ उसको यहां आत्मा साधक पणे प्रेरणा कहने में आता है। भले ध्येय दृष्टि क्या है ये यहां बात नहीं, द्रव का ध्येय टिकाव के अवलंबन से ही सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र हुआ, पर यहां सम्यक दर्शन चारित्र जो हुआ शुद्ध उसको कारण रूप साधक रूप कहने पूर्ण दशा को कार्य रूप कहने राज दशा कहने में आया है। एक ही आत्मा पूर्णपणे अशुद्धपणे प्रणमना, यही आत्मा पूर्णपणे प्रणमना ये कारण का है। समझ में आया। आखिरी बात भाई, लोगों ने अंतर आ भगवान अंदर ये पूर्ण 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 स्वभाव, जिसका स्वभाव ही पूर्ण में विपरीत कैसे हो। भगवान आत्मा पूर्ण आनंद आदि ज्ञान आदि शांति आदि स्वस्थता आदि प्रभुता पूर्ण स्वभाव का भर भर भरपूर भर शब्द एक हमारा काठियावाड़ में चल गाड़ा में गाड़ी माल भरते ने खर भर भरा के 25-50 भर भर बढ़िया कराई, ऐसे शास्त्र में भर आता है। भगवान पूर्णानंद का भर है, पूर्ण ज्ञान पूर्ण शांति पूर्ण प्रभुता, उसकी ध्येय बनाकर सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र जो निश्चय हुआ उसको शुद्धता की अपूर्णता है, वो कारण उसको साधक कहा अने कारण कहा। समझ में आया। ये द्रव्य पूर्णपणे शुद्धपणे प्रणमे
द्रव्य शुद्ध शुद्धपणे अपूर्णपणे प्रणम है, इन द्रव्य शुद्धपणे परिपूर्ण प्रणम है, ये साधक साधी हुई है। सारी तरह अधिकार लिया ने साथ में, दर्शन ज्ञान ना अधिकार तो आ गया, देव चौदह में दर्शन लग दर्शन पंद्रह में क्षण ज्ञान। श्रोता नी व्याख्या जुदी, श्रोता नी व्याख्या से कि जैन धर्म नी श्रद्धा हो, ई हजी संकेत नथी त्यां, संकेत तो पछी ना अनुभवी ने देशी दे रही है। श्रोता ऐसा होना चाहिए कि जेने जैन धर्म नी यथार्थ श्रद्धा हो, संकेत नहीं अनुभव नहीं थी, आता है वो। અને પીછે શ્રોતા પીછે એટલે જાય કે અનુભવી આત્મા કા અનુભવી શ્રોતા હો તો વો તો બરાબર હૈ, ક્યોંકિ ઉસકો ક્યા કહેતે હૈ ઉસકા ખ્યાલ ઉસકો બરાબર આતા હૈ, સમજ મેં આયા? એક નહીં ઉસમે ભૂખ મર ગયા ક્યા? હા, એ ગ્રંથ ની પ્રમાણતા પછી શ્રોતા ની આવે શ્રોતા નું સ્વરૂપ દુઃખ વળીજી ધર્મ જૈન ધર્મ કા અંદર શ્રદ્ધાળુ યા આજી અનુભવ ન લેના, અનુભવ ની પીછે વાત આવી જાય, અનુભવ આયેગા પણ પીછે, અહીંયા તો અનુભવ બિના પ્રાણી જૈન ધર્મ કી બરાબર શ્રદ્ધા હૈ અનકી નહીં બિલકુલ, એસા શ્રદ્ધાળુ જીવ નાના પ્રકાર કા શાસ્ત્ર સાંભળવાને જેની બુદ્ધિ નિર્મળ થઈ છે ઓર વ્યવહાર નીચે ના એનું સ્વરૂપ યથાર્થપણે જાણી સાંભળેલા અર્થને યથાર્થ નીચે જાણ વધારે છે, એ શ્રોતાની વ્યાખ્યા છે, સમજ મેં આયા? અને પીછે શું તમાતા હૈ? હા હા હા, જો જેને કહે છે શ્રોતા પછી વિશેષ, જીસકો આત્મજ્ઞાન ન હોય તો ઉપદેશ કા મર્મ સમજી શકતે નહીં, માટી આત્મજ્ઞાન વળી જે સ્વરૂપ નો આસ્વાદી હોયા હૈ, આત્મજ્ઞાન દ્વારા આત્માના આસ્વાદી હોવા હે તે જૈન ધર્મનો રસમાં શ્રોતા હૈ, એ જૈન ધર્મ કા મર્મ કા શ્રોતા હૈ, સમજ મેં આયા? ક્યાં કહેતે ઇત્યા અનુભવી હૈ, પહેલે હજી શ્રોતા એસા હૈ ઇતના બસ, જૈન ધર્મની શ્રદ્ધા હૈ અન ધર્મની નહીં, એ શ્રદ્ધાળુ જીવ શ્રોતા ને લાય છે ઇતના, પણ જો અનુભવી હો એ તો રસ કો જાણને વાલા હૈ, સમજ મેં આયા? મારક બાપા બહુ જૂનો ભાઈ, અપૂર્વ અને સૂક્ષ્મ, પેલા જય ભાઈ ને યહાં કહેતે હૈ, જીસકો પૂરણ પ્રાપ્તિ કા અભિલાષી હૈ, સિદ્ધિ પૂરણ પ્રાપ્તિ કા અભિલાષી હૈ, એસા જીવ કો જી અપના પૂર્ણાનંદ પ્રભુ અંતરાત્મા ઉસકા અંતરાત્મા કે આશરે જે શુદ્ધ સમ્યક દર્શન શુદ્ધ સમ્યક જ્ઞાન અને શુદ્ધ ચારિત્રની રમણતા ઇતિનો હોઈ હૈ એ સાધક કહેને મેં આતા હૈ,
क्योंकि शुद्धि नी परिपूर्णता नहीं, शुद्धि नी अपूर्णता है, ये कारण उसको साधक कहने में आता है। और शुद्धि की पूर्णता जिसको प्राप्त हुई, इसको यहाँ साधना प्राप्ति करने की लायक साध एक कहना था है। हरी बात से अब ग्रीक लेटन जो लागे जाने क्या खबर है, कई खबर नहीं धर्म शू क्या चीज है क्या। सर्वज्ञ त्रिलोकनाथ जिनेश्वर देवे जे धर्म कहा, ये साधकपना प्रणमन को धर्म कहा। समझ में आया, धर्मी ऐसा जो भगवान आत्मा उसमें जो अनंत ज्ञान आदि धर्म पड़ा है, धर्मी ऐसा भगवान प्रभु उसमें अनंत आनंद ज्ञान आदि धर्म पड़ा है, उसका लक्ष्य से उसका आश्रय से पर्याय में जो शुद्धता प्रकट हुई, ये पर्याय का धर्म, वो द्रव स्वभाव उसका गुण द्रव का धर्म, हमें द्रव ने आश्रय जी प्रकट दिशा हुई, ये पर्याय धर्म। आई बात से ये अपूर्ण शुद्ध पर्याय धर्म उसको यहां साधक कहा, अने पूर्ण साध्य दशा शुद्ध उसको यहां साध्य बाबा। आत्मा तो ज्ञान स्वरूप एक ही है, जो ये तो एक प्रकार है भगवान शुद्ध चैतन्य, परंतु उसका पूर्ण रूप साध्य भाव है देखो, और अपूर्ण रूप साधक भाव है। ऐसे भाव भेद से दो प्रकार से एक का ही सेवन करना, दो प्रकार से पर एक ही आत्मा का सेवन करना। अब दर्शन गांचारी साधक भाव है और इस गाथा में कहते हैं, सो सो नमसाणा नाण चरी पाणी शिवी दवाणी सावणा निजम ताणी पूर्ण जान चिणीवी अपाण चीव निचय रूप नीचे हरिगीत दर्शन सहित नित ज्ञान यू चारित्र साधु सेवी पर ये तीनो आत्माए केवल जान निचय दृष्टि में टीका। यह आत्मा कैसा, इन्हें भी भवेन आत्मा साक्षी है, आत्मा है पूर्ण आनंद गन, ऐसा आत्मा जिस भाव से साधने साधन हो, जिस भाव से पर्याय से साधने साधन हो, उस भाव से नित सेवन करना ही होगा। जिस भाव से साधन नाम साधक बना हो, जिस भाव से साध हो, एक ही आत्मा का सेवन करना। सेवन करना का अर्थ ध्यान के पर्याय में देह बनाकर आत्मा में एकाग्रता होना। इस प्रकार संयम विचार करके दूसरों को व्यवहार से प्रतिपादन करते हैं, दूसरों को व्यवहार से प्रतिपादन करते तीन बोला या नहीं, दर्शन ज्ञान सारी तरह व्यवहार हुआ। पर्याय निर्मल है ये व्यवहार हुआ। निश्चय न्यायिक भाव त्रिकराली निश्चय हुआ, और उसके आश्रय से जो पर्याय निर्मल सम्यक दर्शन ज्ञान हुआ, ये पर्याय हुई तो व्यवहार हुआ।
ये साधु पुरुषों को दर्शन ज्ञान 40 बार सेवन करने योग्य है, रहवा नहीं से कथन है। लोगों पर्याय से समझते हैं, ये कारण पर्याय से कथन करने में आया कि आत्मा को दर्शन ज्ञान चारित्र से सेवन करना तो पर्याय हुई। पर पर्याय से समझते हैं तो ये अपेक्षा समझाया, बाकी सेवन करना है तो आत्मा को। आई बात मुझे नहीं बोझो को, अरे कोई भी अभ्यास नहीं, जहां भगवान पूर्णानंद प्रभु त्या झुकाव नहीं, ये चमत्कारिक चीज की ख्याल नहीं। हा उसको यहां साधक साध क्या है ख्याल ना, रस ख्याल में आना मुश्किल है। किसी कहा नहीं श्रोता मत कि संकेत ज्ञानी जो श्रोता हो तो उसको सुनने में रस समझने में आता है। साधन और उस भाव से नित्य सेवन करना योग है। नित्य यह आत्मा जी भाव से साधन साधन उस भाव से ही आत्मा नित्य सेवन करने योग है। इस प्रकार स्वयं विचार करके दूसरों को व्यवहार से प्रतिपादन करते हैं किनाया ने, साधु पुरुष को दर्शन चारित्र सदा सेवन करने योग है। व्यवहार रत्न तरीकी तो यहां भाती ही नहीं है, कारण की तो राग है ना बंद का कारण है। ये भी बात मुझे किंतु परमार से देखा जाए तो ये तीनों एक आत्मा ही है। क्या कहते हैं सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र तीन है, ये तो भेद रूप हुआ तो व्यवहार हुआ। क्या जी आत्मा पूर्णानंद प्रभु उसके अंतर निश्चय सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र निश्चय दर्शन चारित्र ये द्रविणी अपेक्षा ये पर्याय का भेद व्यवहार हुआ। समझ में आया। साधु पुरुष को दर्शन ग्रहण योग किंतु परमार्थ से व्यवहार से ही बात किया, दर्शन ग्रहण चरित्र का सेवन आई परमार्थ से। पुण्य दयादान हो तो व्यवहार से ही आई, व्यवहार ही नहीं, ये तो असद्भूत व्यवहार, झूठा व्यवहार। आत्मा ज्ञायक स्वरूप की श्रद्धा ज्ञान चारित्र निर्म हो ये तीनों कहना ही व्यवहार है। तीन की सेवा करना ये व्यवहार है। परमार्थ है ऐसा देखा जाए तीनों एक आत्मा ही है, तीनों भेद ये आत्मा ही है, आत्मा की परिये तो आत्मा ही है, तीन भेद है नहीं। आई भाई क्या हुए नंदनी, भगवान आत्मा को दर्शन ज्ञान चारित्र से सेवना तो कहते हैं कि एक नीचे ही जी सम्यक दर्शन ज्ञान पर्याय है, भेद है तो व्यवहार का, परमार्थ है तो एक ही आत्मा का सेवन करना। समझ में आया। हाँ तो रहस्य उद्घाटन है, रहस्य
रहस्य का उद्घाटन है। हाँ वस्तु इसलिए साधु पुरुष को साधु इसको कहीं आ कि जी साधे साधे ही थी साधु दर्शन ज्ञान चरित्र को साधे व्यवहार से वो व्यवहार रत्नत्री विकर भी नहीं आए तो तरण भेद को साधे ये व्यवहार से कहने में आता है परिया है ना भेद हुआ ना ये आत्म व्यवहार राग आदि मनुष्य व्यवहार क्या कहा है प्रवचन प्राणु गाथा हाँ चौराण आत्म व्यवहार हाँ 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 दयादान व्रत आदि के विकल्प ये मनुष्य व्यवहार गति का व्यवहार गति प्राप्त करने का भाव भगवान आत्मा पूर्ण स्वरूप की निश्चय दृष्टि ज्ञान रमणता ये आत्म व्यवहार चरण मिल जाए प्रवतम साहब आत्म व्यवहार है ये अविचलित चेतन विलास आत्म व्यवहार अपनी शुद्ध प्रणति सम्यक ज्ञान चारित्र अविचलित विलास चेतना ये आत्म व्यवहार परमात्मा ऐसा लिया ये रचने का में कि लोगो अध्यात्म का व्यवहार भी जानते नहीं आयम का व्यवहार जो है साध है न मानते हैं कि हम कहीं साधक हुआ व्यवहार जी आयम में कहा ऐसा साधते हैं आयम पर अध्यात्म का व्यवहार भी जानते नहीं हम दिखाए अध्यात्म का व्यवहार शुद्ध भगवान का अवलंबन से है जी निश्चय सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र ये अध्यात्म का व्यवहार है भारी भाई बात समझ में आया परमार्थ से देखा जाए तो ये तीनों तीन पर्याय हुए ना एक आत्मा ही है क्योंकि ये अन्य वस्तु नहीं ये पर्याय को अंधेरी वस्तु नहीं आत्मा कहे किंतु आत्मा की ही पर्याय है सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र निश्चय ये आत्मा की पर्याय है मुझे आत्मा है हम कहते हैं क्या व्यवहार है नहीं पर्याय व्यवहार ही आत्मा है व्यवहार ही पर्याय निश्चय में एक रूप है ये क्या देखो जैसे किसी देवदत्त नामक पुरुष के देवदत्त नाम है पुरुष के ज्ञान श्रद्धा और आचरण देवदत्त के स्वभाव का उल्लंघन नहीं करने से देवदत्त का स्वभाव का उसका ज्ञान श्रद्धा आचरण उल्लंघन नहीं करते देवदत्त ही है देवदत्त की श्रद्धा ज्ञान का आचरण देवदत्त ही है अन्य वस्तु नहीं उसी प्रकार आत्मा में भी आत्मा के ज्ञान श्रद्धा आचरण या ज्ञान पर रह लिया देगा समझ में आया ब्राह्मण कह साधु पुरुष को दर्शन ज्ञान पचार्य सुधार सेवन कर नहीं हुए हाँ लिया आत्मा में भी आत्मा के ज्ञान श्रद्धान आचरण आत्मा के स्वभाव का उल्लंघन करने से ये आत्मा का स्वभाव उल्लंघन नहीं स्वभाव की परिणति है ये विभाव परिणति नहीं व्यवहार राग की परिणति नहीं आओ मारे से
आत्मा के ज्ञान आत्मा के सद्धान आत्मा का आचरण अंदर रमणता और शुद्धता ये आत्मा के स्वभाव का वर्णन नहीं करने से आत्मा ही है ये पीछा आत्मा टीकाई स्वभाव है उसका परिणाम स्वभाव में हुआ ये आत्मा है स्वभाव को वर्णन नहीं करते हैं विभाव नहीं जाते हैं आत्मा ही अन्य वस्तु नहीं जब दिवदत्त ने अपी थी इसलिए स्वयं सिद्ध होता है स्वयं ये वो स्वती सिद्ध होता है एक आत्मा ही सेवन करने देखो प्रतिन सेवन करने योग कहा था परमार्थ है तो एक आत्मा ही सेवन करने योग है पंडित जी तीनों जी सेवन करने का कहा व्यवहार पर्याय पर्याय उसकी है तो व्यवहार का शुद्ध निश्चय आत्मा ही सेवन आत्मा तीन भेद नहीं हाँ भगवान पूर्णानंद प्रभु उसकी एकाग्र सेवना करना बस उसमें से दर्शन का अंतर प्राप्त होता है वेद हा एक नहीं सामने पाप है भावार्थ दर्शन गांचारी का तीनों आत्मा की पर्याय है देखो सम्यक निश्चय सम्यक दर्शन बात है हो यहाँ व्यवहार संकित नहीं तो कथन मात्र है वस्तु नहीं है हा व्यवहार तो कथन मात्र की चीज ज्ञान कराने को है कोई चीज वस्तु मार्ग नहीं है देवगुरु धर्म नी श्रद्धा पंचमावृतना परिणाम शास्त्र तर्प का शास्त्र ज्ञान ये कोई साधक नहीं ये तो कथन मात्र व्यवहार कहने में आया है अरे आमा नवरा के भी खाऊ है महेंद्र भाई धंधा अडी नवरा ने मतलब बाप मिल गया भाई पोते घुसी गया महेंद्र छोकरा ने भाई भाई हरी हा तो दाखलो है ना हो बदा नहीं बस प्रभु तारे करने का काम बहुत दिन है ये प्रवृत्ति का परिणाम तो राग द्वेष में अज्ञान है पंडित जी कहते हैं आपने गुजराती में कह दिया नहीं गुजराती क्या कहा गुजराती में कह दिया बाबा ने कहा ये तो दृष्टांत दिया कि वो व्यापार में घुस जाते हैं हमारे हम भाई ने घुस जाते अमेरिकन बैन में रखड़ते हैं जी हसमुख में हैरास नहीं अरे बपुरी आपसे आ शनिवार से अरे बपुरी मारा को कह दू नियुक्ति लीजिए 5 लाख रुपया बस करा था पांच लाख एक करोड़ रुपया से नहीं पाए दूर हाँ जी 5 लाख थवा दो क्या 5 लाख तो 5 करोड़ थवा दो हाँ हाँ 5 करोड़ थे तो क्या हमें आत्मा में क्या तो पर्चीज है पर्चीज उसकी पास आती है पर को तो छूते नहीं कभी तीन काल में लक्ष्मी को छूते नहीं तीन काल में शरीर को छूते नहीं तीन काल में स्त्री का शरीर को छूते नहीं तीन काल में
हाथ में आप पैसा है तो उसे सुते ही नहीं आत्मा दिन काल में. तीजी घटना आया ने तीजी समस्या कि अपना दरेक पदार्थ अपना गुण ने पर्याय रूपी धर्म को चुंबते हैं पर अन्य द्रव की पर्याय को कभी तीन काल में चुंबते नहीं. तीजी घटना है व्यवहार तो खत्म मात्र है नहीं है. नीचे से चुमते नहीं व्यवहार से चुमते हैं. ये नीचे से चुमते नहीं ऐसे परमार से भी चुनते नहीं व्यवहार से ही चुनते नहीं. हा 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 कहने में आता है. भगवान है व्यवहार से कहे शरीर ने आत्मा ये के व्यवहार नहीं से कहने में आता है. पंच नया पहले समझ पर व्यवहार है ना एकदम निमित्त रूप है तो बताते हैं इतना पर ये सच्चा नहीं है. कहीं तो दर्शन ज्ञान चारित्र जी अपना भगवान का अवलंबन से उत्पन्न होने वाली बढ़िया है उसको व्यवहार किया भेद है. अजी तो आगे देगा ये दर्शन ज्ञान चारित्र तो निश्चय का जो है पर्याय ये भेद को मेद कहा है. क्लश माएगा मेचक ही मलिन है. आ हा हा मलिन का अर्थ कि तीन वेद है तो ये मलिन कहने में आता वेद को और अवेद को निर्मल कहने में आता है. आ एक जानिए देखिए रमी रही एक ठोर समल विमल न विचारिए ये सीधी नहीं और एक जानिए देखिए भगवान आत्मा ने जानना देखना रमना बस यही सीधी नहीं और समल व्यवहार का भेद ही समल कहने में आता है. निश्चय का भेद को निर्मल कहने में आता है. समल निर्मल समल निर्मल भेद न विचारिए यही सिद्धि नहीं और श्लोक है आगा था कलशा में उसका श्लोक समय से नाटक हमारे वीरज भाई बहुत करता वीरज वकील काठियावाड़ में दिगंबर शास्त्र का अभ्यास चला उसने बहुत वर्ष का नवा में करोड़ वर्ष गुजरेगी. ये तो आप आर मार के था एक देखिए जानिए एक भगवान त्रिलोकना नाथ एने देखे जानिए रमी बस समल विमल न विचारिए वेद ने अवेद का विचार नहीं करना. हा हा यही सिद्धि यही मुक्ति का उपाय है नहीं और अन्य उपाय है नहीं. हा आपकी बात मानस ने सिद्धांत तो ऐसा है वस्तु की स्थिति ऐसी है लोगों ने मड़ी नहीं हम बड़ो ने गड़बड़ करे एटले कहीं सत थी जाए अने भोग मानस माने माटे सत हो जाए. सत तो सत ही है मानने वाला थोड़ा घना उसकी कारण से सत नहीं है कि बहुत मानस मानते माटे सत है अने थोड़ा मानते माटे असत है ऐसी कोई चीज नहीं. समझ में आया भगवान आत्मा. हाँ हाँ एक हिंदी भेजा था गया कि नहीं हिंदी भेजना आया था कोई परदेश बहुत खुशी होता था हम आप जाना था. हाँ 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 बात सफल जीवन है क्या लोग कहते हाँ आया था क्या कहीं से कभी नहीं कभी बोलते हो थी जिंदगी ने सफल करने की चीज है. मेरा बेचारा खुशी था सफल हुआ हमारा होता रहा.
अरे आप प्रभु नहीं बात, भगवान ना सिमी पे जाना और दूर से हटना, राहगारी विक्रम से हटना, अने त्रिकाली आनंद का नाथ ना समीप में जाना, ये मार्ग है। प्रवास आत्मा दर्शन ज्ञान चारित्र तीनों आत्मा की पर्याय है, कोई भिन्न वस्तु नहीं। इससे साधु पुरुषों को एक आत्मा का ही सेवन करना ही नहीं चाहिए। देखो कर्ण का सेवन छोड़कर एक का सेवन और व्यवहार से दूसरों को भी यही उपदेश करना चाहिए। इसी अर्थ का आकर्ष कायम छोड़ने दर्शन ज्ञान चारित्र त्रित्व एकत्व स्वयं मेचको मेचक स्वापी समम आत्मा प्रमाण। देखो प्रमाण दृष्टि से देखा जाए और भेद ने भेद दो को देखने से है प्रमाण से देखना। प्रमाण नाम अभेद को देखना और भेद को देखना, ये प्रमाण दृष्टि है। प्रमाण दृष्टि से देखा जाए तो यह आत्मा एक ही साथ अनेक अवस्था रूप मेचक भी है। सम्यक दर्शन नाम चारित्र जी आत्मा के अवलंब नीचे हुआ उसको यहाँ पर्याय है माटे भेद है माटे मेचक का व्यवहार है मैल है। वेद ऊपर से लक्ष करेगा तो राग उत्पन्न होगा। मेचक है व्यवहार है। क्या क्या एक ही साथ अनेक अवस्था रूप एक सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र रूप और एक अवस्था रूप अभेद भी है। अनेक अवस्था रूप भी है अनेक रूप भी है। एक रूप है निश्चय अनेक अवस्था रूप है ये व्यवहार दो को एक साथ जानना ही प्रमाण। समझ में आया। आओ दर्शन ज्ञान चारित्र ने तो त्रितत्व है और अपने से अपने को एकत्व है। देखो वो मेचक है ही दर्शन ज्ञान चारित्र से त्रितत्व मेचक है तीन पना है व्यवहार है और अपने से एक पने का भाव निश्चय है। समझ में आते हैं गाथाओं भरू की थी सब 13-14-15 हो बस 13 से 26 है शिक्षण शिविर में। भगवान आत्मा अंदर एक रूप है उसकी सेवना ही नीचे है और उसकी पर्याय भेद सेवना कहना ये मैचक ना व्यवहार है। राग में व्यवहार रत्नोत्तरी का सेवन की बात यह है नहीं तो नीचे रत्नोत्तरी की सेवना वो पर्याय माटे व्यवहार है माटे मेचक है और एक का सेवना ही अभेद में अमेचक है। एक को सेवना या भेद है नित्य है अमेचक है। पर्याय भेद को सेवना मेचक है व्यवहार है अनेक है। ये अनेक अवस्था को भी जानना अने एक रूप चीज को भी जानना ये प्रमाण ज्ञान कहने में आता। आई भाषा कहीं कई जाती है ग्रीक लेटर जब लागे अरे मैंने शू
થોડી વાત એવી સહેલી હોય કે આ કરો ના કરો ના કરો ના કરો થઈ જાઓ, ભગવાન નું ધ્યાન કરો, ભગવાન નું સ્મરણ કરો, ધૂળમાં નહીં, એ તો સ્વાભાવિક રાગ હે. ભગવાન તો આત્મા હે, ઉસકા સ્મરણ કરના દર્શન કે આચારી તમે, એ ભી ભેદ હે. અને એક રૂપ અંદર માં રમણ કરના એ વેદ એક હે, એ નીચે હે. પ્રમાણ દ્રષ્ટિ મેં તીન કાળ સ્વરૂપ વસ્તુ દ્રવ્ય પર્યાય શું દેખી જતી, દેખો બાબા પ્રમાણ દ્રષ્ટિ છે. પ્રમાણ નામ દ્રવ્ય નહીં, પર્યાય દો કા જ્ઞાન કરને કહેવાય. પ્રમાણ દ્રષ્ટિ મેં તીન કાળ સ્વરૂપ વસ્તુ દ્રવ્ય ને પર્યાય દેખી દો ઈ દેખી જતી હૈ, દ્રવ્ય ભી દેખી જતી અને પર્યાય ભી દેખી જતા હૈ. ઇસલિયે આત્મા કો ભી એક હી સાથ એક અનેક રૂપ દેખના ચાહીએ, વસ્તુ તરીકે એક, પર્યાય તરીકે અનેક, દો કો એક સાથ દેખના, એ પ્રમાણ જ્ઞાન હૈ. પ્રમાણ નામ દ્રવ્ય ને પર્યાય નું માપ કરને વાળું જ્ઞાન, પ્રમાણ પ્રકૃષ્ટિ માપ કરને વાળા, અનેક પર્યાય કો માપ કરે તે વ્યવહાર હૈ, એક રૂપ કા પ્રમાણ કરે તે નીચે, એ દો મિલકર પ્રમાણ હૈ. આવી વાતો છે બરાબર. આ સમય સારો એવડો કે એક પંદર દિન માં વાંચી ગયો ઠીક બાપા, હે અત્યાર ધૂમે. વાંચે તો હું કરીને કીધું, રાત ભાઈ કયો નતો આની ભાઈ કાલે બે રાત વાંચી લે કદાચ કે એમાં હું છે. એના ભાવ વાંચે પણ નહીં કરે વિચાર, એ સમજે નહીં સઘળો સાથ. એ મારી ચોપડી માતા થઈ કોણ ખબર પેલે પટની મેં હતા, વાંચે પણ નહીં કરે દલપત તમામ થા કવિ, વાંચે પણ નહીં કરે વિચાર ક્યાં હે ક્યાં કહેતે ભાવ કા ખબર નહીં, એ સમજે નહીં સગળો સાર, કાંઈ સમજે નહીં સાર, દોડ ધાણી સમજે. જેથી મોક્ષ માર્ગ પ્રકાશ ને કહા ને, સંકેતથી અનુભવી વસ્તુ સોતા હૈ પણ રહસ કો જાનને વાળા હૈ, કઈ અપેક્ષા સે કહા કહા વો જાનને વાળા હૈ, નીચે વ્યવહાર કો જાનને વાળા હૈ અનુભવીઓ. મય અબ નય વૃક્ષા કહેતે હૈ, પહેલી પ્રમાણ કિયા દ્રવ્ય ને પર્યાય દોનો કા જ્ઞાન એક સાથ કરના એ પ્રમાણ હૈ, દો કા એક સાથ જ્ઞાન કરના એ પ્રમાણ હૈ, હવે એક કા જ્ઞાન કરના એ નિશ્ચય હૈ. દર્શન જ્ઞાન ચારિત્ર ત્રિભી પરિણત તત્વત એકોપી ત્રિ સ્વભાવત્વાદ વ્યવહારેણ મેચક. આત્મા એક હૈ તથાપિ વ્યવહાર દ્રષ્ટિએ દેખા જાય તો તીન સ્વભાવ રૂપતા છે, કારણ ત્રણ સ્વભાવ જ્ઞાન દર્શન ચારિત્ર નિશ્ચય સ્વભાવ. તીન સ્વભાવ રૂપતા કે કારણ, તીન એટલે ત્રણ પ્રકારના સમજમાં આવ્યા, અનેકાકાર મેચક એટલે અનેકાકાર રૂપ, મેચક હૈ. ત્રણ દર્શન જ્ઞાન ચારિત્ર મેચક હૈ, ભેદ હૈ વ્યવહાર હૈ. સળસ્ટિકા મેં તેસા કરાય મેચક નામ મલિન કેના કા વ્યવહાર સમજી ગયા ને, સત્તરમું છે ને, સત્તરમું કવશ
1975 में आया। देखो व्यवहार आनंद गुण गुणी रूप भी दृष्टि से मलिन है, ऐसा बेचक औसत मलिन लिया है। क्या क्या समझ में आया? पर्याय दृष्टि पर्याय को देखो भेद को तो कह मलिन है। मलिन का अर्थ भेद से लक्ष्य करने से विकल्प उत्पन्न होता है, पर्याय का लक्ष्य करने से विकल्प उत्पन्न होता है। मेचक नो ठीक किया सत्र का था एक अपि व्यवहार मेचक द्रवण दृष्टि से जो के जीव देव शुद्ध है तो पण गुण गुणी भेद की दृष्टि से मलिन है। ये पण कोनी अपेक्षा से दर्शन ग्रंथारी का प्रण है सहज गुणो जाना ते पण केवो हुआ थी तेम के दर्शन ग्रंथारी ते त्रण गुणो रूपे प्रमे छे तेथी भेद बुद्धि पण घटे छे है पर्याय है पण मलिन के है। अध्यात्म का व्यवहार कलर ठीक है राजमल आत्मा एक है तथापि व्यवहारणी दर्शन दिखाया जाए तो तीन स्वभाव के कारण अनेकाकार मेचक का अर्थ अनेकाकार क्या उसको अर्थ मेचक का अर्थ मलिन और वह दर्शन जानकारी तीन भावों से प्रणमन करता है मेचक है ना, क्योंकि दर्शन जानकारी तो तीन स्वभाव से प्रणमन करते हैं ना तीन तीन रूपे सम्यक निश्चय सम्यक ज्ञान निसम्यक चरित्र पर तीन रूपये प्रणमन करते हैं तो मेचक ना व्यवहार करने में आता है। मन होती वेद कहो मेचक कहो व्यवहार कहो मलिन कहो भगवान तिखारी को वेद कहो निश्चय कहो अमेचक कहो निर्मल कहो राम से भाई आखिरी बात भाई अध्यात्म नो व्यवहार व्रत दया दान आदि विकल्प तो असल आगम नो व्यवहार अध्यात्म का व्यवहार निश्चय सम्यक दर्शन ग्रहण चारित्र इसको व्यवहार कहो अनेकाकार कहो मलिन कहो मेचक कहो है भावात्मा शुद्ध व्यवहार की नहीं से आत्मा एक है। जब उस सब नई को प्रदान करके कहा जाता है तब प्रयास की नई गौण हो जाती है दर्शन ज्ञान सह तीनों है गौण हो जाता है। इसमें एक को तीन रूप प्रमण होना होता हुआ कहना व्यवहार हुआ असत्यार्थ भी हुआ निश्चय सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्रपणे तीनपणे कहना व्यवहार हुआ असत्यार्थ हुआ है ना ये नहीं कहने का व्यवहार ऐसा है बस समझ में आया भेद है उसको मलिन कहने का है तो निर्मल पर्याय तीनों तीन प्रकार का भेद कहना है व्यवहार मेल कहने में आए मलिन कहना समझ में आया क्या कहते हैं प्रसन्नता कौन जीव प्रसन्नता
ચાલેમાં ધ્યાન રાખો બધું આવી જશે. પૂછને કે પ્રસંગ રહેતી નહીં એસા વાત સ્પષ્ટ આતી. હા યહાં તો સ્વરૂપ જો એક રૂપ ચૈતન્ય હૈ નિરાથિક હૈ ઉસકો તીન ભેદ રૂપે કહેના પર્યા તીન સે નિશ્ચય સે લગ્ન સંજ્ઞા ચારિત્ર કો પર્યાય રૂપે કહેના વ્યવહાર હૈ મને એવું મલિન કહેને મેં આતા હૈ ભેદની અપેક્ષા સે વિશેષ કહેગા.